अगर सांप उड़ने लगे तो डर लग रहा है? मिलिए फ्लाइंग स्नेक से। वैज्ञानिक नाम क्रिसोपिलिया। ये सांप पेड़ों से छलांग लगाकर हवा में 20 मीटर तक ग्लाइड कर सकता है। ये अपने शरीर को छपटा बना लेता है और हवा में लहराता हुआ उड़ता है, जैसे कोई सांप वाला पैराशूट। यह सांप भारत और दक्षिण पूर्व एशिया में पाया जाता है। यह थोड़ा जहरीला होता है, लेकिन इंसानों के लिए खतरनाक नहीं है। उड़ने वाला सांप, प्रकृति का उड़ता अजूबा। ऐसे अमेजिंग फैक्ट्स के लिए लाइक एंड सब्सक्राइब करें।